अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है संगत? ठीक हो संगत? जरा ना ही टापे दा मसला आई पिया, लेकिन विचों ग्रहरे दी आवाज आई पी, लेकिन हुणे खोल के तो कि ना बोला मजीद दिखेंदे पे जो क्या वजूहत है। और संगत ये जरा है ना, ये ग्रहरा बिल्कुल कटिया पैन ये पे ते ये कटी जाने की क्या वजूहत है, ये तो दिखेने है। ये बैरिंग होंदे, ये बैरिंग टूटे ना, ये बैरिंग दी वजह तो जरा है ना एक ग्रहरा घसीज गए, ये पिन्ना जरा है ना ये विच आइयां रह गए, रगड़ियां रह गए, ये वजह तो जरा है ना ये बिल्कुल ग्रहरे का मसला बने। आवाज करें गेरे दे विच पहले गेरे च भी होवे आवाज करें, दूजे च होवे आवाज करें, त्रीजे च होवे आवाज करें, गेरे सारे दे विच बिल्कुल आवाज करें, क्योंकि ये जरा गोला ने गोला विच आवे ना, इहदी वजह ये जरा है ना रूलर बैरिंग है, ये बैरिंग बिल्कुल टूट गए ते इहदी वजह तो ये जरा है ना ग्रहरा भी मुछा गए ते मसला बने, सारा इही दा मसला बने। और संगत ये जरा ना मसला तो सारी ते से जरा ना होनी, सामान को सारा साफ सुथरा करे धुने जरा ना इंदा सामान बाजारों जरा गिने वो भी घेना ने घेन के ते वला तो गिंदी वीडियो मजीद वला दी कैसों बाकी जरा ना वेलकम ठीक है ओके।